मेरे लाइफ डिसीजंस भी वीकेंड पे ही एक्टिव होते हैं। सो हेलो एंड वेलकम टू क्योटेक अपर्णा। मैं अपना तो ड्रीम हाउस नहीं बना पा रही हूँ तो सोचा बर्ड्स का ही बना दूँ। आज छुट्टी थी और मेरे पास बहुत फ्री टाइम था। नॉर्मल लोग छुट्टी पे रेस्ट करते हैं, घूमने जाते हैं, बट मुझे इंटीरियर डिज़ाइनर बनने का फितूर चढ़ा। मुझे लगा छुट्टी है, वेस्ट क्यों करनी। मेरी बर्ड्स ने तो ऑर्डर भी नहीं किया था, बट मैंने सोचा मुझे तो कभी प्रॉब्लम्स के अलावा किसी ने सरप्राइज़ नहीं किया है, तो आज मैं मेरी बर्ड्स को सरप्राइज़ करती हूँ। अब संडे तक बर्ड हाउस को देख देख के अपना वीकेंड स्पेंड करूँगी। लेट मी नो वॉट यू डिड ऑन योर वीकेंड। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग। बाय बाय।